सुकमा में 7 हार्डकोर नक्सलियों ने भी सरेंडर किया है। सरेंडर किए गए नक्सलियों पर कुल 32 लाख रुपए का इनाम था। 2 पुरुष 1 महिला नक्सली, इन पर 8-8 लाख रुपए का इनाम बताया गया। सुकमा एसपी किरण चौहान के समक्ष ये सरेंडर किया है। टाइगर का हुक्म। रुको जरा, सब्र करो। लेकिन तू कर भी क्या सकता है यार? हाँ, मैं कर क्या सकता हूँ? मैंने है ना फैसला किया है। करेक्ट फैसला किया। तू कुछ नहीं कर सकता। मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। मैं क्या कर सकता हूँ यार?